बेकरारी का है ये करार, जाने ये कैसा है प्यार। बिट्टू जी, आज अगर मधु यहाँ होती, इस त्योहार का रंग ही कुछ अलग होता। पहली होली होती ना उसकी, दोनों बच्चे मिलके एक साथ पूजा करते, एक दूसरे को रंग लगाते। बिट्टू जी, अभी भी उम्मीद लगा के बैठी हूं। मुश्किल है ऋषु को समझना, बहुत मुश्किल है। बिट्टू जी कभी खुद उसके पास जाता है, कभी खुद ही उसे दूर धकेल देता है। आंटी जी, चीफ की मोहब्बत है, सीधी हो सकती है क्या? अभी भी कुछ है जो जुड़ा हुआ है। आउटडोर शूटिंग पे गए थे हम लोग, वहां एक आदमी ने भाभी जी से कुछ ज्यादा ही बदतमीजी करने की कोशिश की, तो चीफ ने बस उसे जान से ही नहीं मारा। समझ रही ना? तो मान क्यों नहीं लेता ये लड़का? क्यों अपने आप से लड़ रहा है? अहंकार। बिट्टू जी, ये जो अहंकार है ना, वही उसके प्यार का और उसका दुश्मन है। रोज अंदर ही अंदर टूट रहा है वो लड़का, पर झुकने को तैयार नहीं है। क्या करे बिट्टू जी, स्वार्थी मां हूं ना, मैं जानती हूं ऋषु की खुशी अभी भी मधु में ही है, और चाहती भी हूं मधु उसके पास वापस लौटे। जिस तरह इस लड़के ने उसका दिल तोड़ा है ना बिट्टू जी, मुझे नहीं लगता अब वो सही कहा है पद्मिनी जी ने। उनके बेटी को भी आगे बढ़ने का हक है, उनके बेटी को भी जिंदगी जीने का हक है। बिट्टू जी, अगर वो वाकई मधु अपने जिंदगी में आगे बढ़ गई तो आपको अच्छा नहीं लगेगा ना? चीफ को भी नहीं, इसीलिए तो वहां गए आज। तभी तो डर लग रहा है। ये लड़का गया तो है वहां, लेकिन अपनी हरकतों की वजह से आज के त्योहार के दिन कहीं फिर से मधु की जिंदगी के रंग न छीन ले। मुझे नीचे उतारो, मुझे नीचे उतारो। आगे तुमने पी रखी है। इतने दिनों बाद मिल रही हो, स्वागत नहीं करोगी अब हमारा? बीवी, एक्सपीरियंस। क्या बात है, बार बार याद दिलाना चाहती हो? मैं तो सिर्फ तुम्हें यहाँ रंग लगाने आया था, तुमसे मिलना चाहता था, तुम्हें अपने रंग में रंगने नहीं आया। और फिर ज्यादा गुस्सा करने से लड़कियां मोटी हो जाती।
सोच लो, ऐसे थक नहीं गई हो तुम इस नाराजगी से? थक गई, पर अपनी नाराजगी से नहीं, तुम और तुम्हारी अजीब हरकतों से। ठंडा ही है, आज के दिन प्रसाद समझ के मार लो। नहीं। अर्की क्यों आएगा? क्योंकि होली है तो मैंने सोचा तुम्हारे साथ मिलकर थोड़े पटाखे फोड़ लेता हूँ। कहा ना मैंने तुमसे, तुम्हें रंग लगाने आया हूं। सबसे पहले क्योंकि तुम्हें रंग लगाने का हक मेरा ना होते हुए भी सिर्फ मेरा है। लगाना चाहते हो रंग? क्या तमाशा खड़ा कर रहे हो? चले जाओ यहाँ से। क्यों रंग लगाना चाहता हूं? ये मैं जिस दिन अपने आप को समझा लूंगा, तुम्हें भी समझा दूंगा। बस सिर्फ इतना जानता हूं कि तुम्हें पहला रंग लगाने का हक सिर्फ और सिर्फ मेरा है। तेरा इश्क ही मेरा जुनून है माही, बेकरारी का है ये करार, बुझ के ना बुझे ये प्यास और रब्बा, जाने ये कैसा है प्यार। कितनी बार हम मिलके बिछड़े, तू ही जाने रब्बा, दुनिया से हम बेगाने। तू है सिर्फ मेरी फिर भी न जाने, तू है सिर्फ मेरी फिर भी ना जाने। मुझको ये तू बता, दूरियां है क्यों दरमियां? हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने। इस तरह तुम्हें रंग लगाने का हक सिर्फ मेरा है, और मेरे छूते ही यूं कांपने का हक सिर्फ तुम्हारा। होली मुबारक हो।
मिस नहीं करोगी? तुझसे है हंसी तुझसे उदासी कश्मकश है रब्बा रूठी हूँ फिर भी राज़ी तू ही है मौला तू ही है काज़ी तू ही है मौला तू ही है काज़ी क्या करूँ मैं बड़ा तेरे इश्क पे जा कुर्बान हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने। दूरियां क्यों है दरमियां, वो लोग तुम्हें ढूंढ रहे हैं। उस दिन तो मुझे दिखे थे। वो यहाँ पर आ गए तुम्हें ढूंढने के लिए। आर्यन, सुल्तान आर्यन कहाँ है? आर्यन अंदर है काका के साथ। तुम भी जाओ, मैं संभाल लूं। अंदर जाओ, जाओ मैं संभाल लूं। फिर क्यों हर पल बेचैनी है, क्यों नहीं चाहते ये पूरी है अधूरी खुशियाँ, मेरा रोम रोम क्यों जला
अंदर जाओ और अंदर आर्यन काका के साथ ही रहना। अंदर जाओ। अपने अपने घर में जाओ सब लोग और दरवाजा बंद कर लो। कोई खिड़की से ना झांके। मुजान, अपना आखिरी त्योहार मुबारक हो तुझे। सुल्तान, सुल्तान! आर्यन, अंदर जाओ। मधु, इसे अंदर लेकर जाओ। मधु, मधु कहाँ है? मधु! प्लीज, अब अंदर जाइए। समझिए, मैं वादा करता हूं कुछ नहीं होगा। लेकिन जाइए, जल्दी। मुजान, वफादार तू नहीं, इसलिए कुत्ता नहीं, कम से कम मर्द बन के तो सामने आ।